मैं ना यार बहुत दिनों से सोच रही थी कि मुझे कुछ डिफरेंट ट्राई करना है। यार आज मेरा मन था ट्राई करने का कोरियन ड्रिंक एंड यहाँ के स्नैक्स एंड बुलडक तो ऑब्वियस है ही, और ये ब्लैक वाली तो यार मेरी फेवरेट ही। यहाँ पे चल रहा है ऑफर, आपको तपोकी फ्री मिलेगी। तो यार सच बताऊँ तो मैंने सिर्फ बुलडक ट्राई करा है, उसके अलावा ये सारी चीजें मैं आज फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाली हूँ। और अगर आपने बुलडक अभी तक नहीं खाई तो ये ब्लैक वाली ही ट्राई करना। तपोकी ना थोड़ी हार्ड और स्टिकी स्टिकी सी थी तो मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। उसके बाद फिर मैंने ये ड्रिंक ट्राई किया, स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक था यार, ये टेस्ट में अच्छा था। स्नैक्स में थे श्रिम्प फ्लेवर क्रैकर। ये स्टार्टिंग में तो काफी ज्यादा टेस्टलेस था बट लेकिन बाद में थोड़ा टेस्ट आ रहा था। अगर आपको भी कोरियन स्नैक्स ट्राई करने हैं तो लोकेशन है के फूड डोट इन सेक्टर 35।